ये हमने आमिर भाई इंग्लैंड टाइगर इंडिया भोपाल वाले से ये रील, ये मोनोफ्लेंट लाइन और ये जो हमारा छूटा हुआ था, पिछली बार का सामान से छूटा था तो इस बार उन्होंने हमको दिया है ये 2, यानी 100 पीस का ये डब्बा हमको दिए हैं। 50 पीस का ये है, 50 का ये है। पिछली बार छूटा था तो ये आया है इस बार, और ये हमने मंगाया है और ये मंगाया है।